आज मैं बच्चों की खांसी के लिए, काली खांसी के लिए, जब खांसी बिगड़ जाए और किसी दवाई से इफ़ाक़ा ना होता हो और बच्चे खांस खांस के बुरा हाल हो, दम घुट जाता हो और बेहोशी वाली कैफियत, सांस रुक जाता हो, उस वक्त तसलसल के साथ आने वाली जो खांसी है पेश करना चाहता हूँ। इसमें आसानी से मिलने वाले अज्जा हैं जो पंसार स्टोर से आसानी से मिल सकते हैं। सबसे पहली चीज़ इसमें नमक है, काला नमक, नमक सियाह। अक्सर व बेशतर दुकानों पर बारीक मिलता है, तो बारीक न लें बल्कि ख़ुद इसे ले लें और इसे ख़ुद बारीक करें। 1 तोला नमक सियाह ले लें, 1 तोला नौशादर ले लें। नौशादर ऐसी चीज़ है कि जिसे हर घर के अंदर, ख़ास तौर पर जिस घर में बच्चे हों उन घरों में रखना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर जब बच्चों को पेट का दर्द हो और समझ ना आती हो, तो ये सियानी और समझदार माएँ घरों में इसे रखती हैं और इसे इस्तेमाल करा लेती हैं। इससे बखूबी फ़ायदा हो जाता है और यकीनी फ़ायदा होता है। तो ये नौशादर 1 तोला ले लें, काला नमक 1 तोला, नौशादर 1 तोला, सुहागा सफ़ेद, सोने पे सुहागा आपने सुना होगा। तो खांसी की दवाई में, गले की ख़राश की दवाई में और सीने की बलगम, रुतूबत जब जम जाए, ऐसी दवाई में जब सुहागा डाला जाए तो ये वाक़यतन सोने पे सुहागे वाली बात बन जाती है। तो जिस तरह ये सोने की मैल को निकाल कर कुंदन बना देता है और जिस तरह बिल्कुल ये साफ़ और उजला कर देता है, इस बलगम है, रुतूबत है, कसाफत है, उसे भी अच्छी तरह धोकर साफ़ कर देता है। तो बच्चे के लिए ये बहुत ही कारआमद चीज़ है। अजवाइन खुरासानी का वज़न 3 तोला है। ये आप 3 तोला लेंगे। और आखिरी जो इसमें चीज़ है वो जौ खार है, जौ खार, ये भी आप 1 तोला लेंगे। यानी काला नमक 1 तोला, नौशादर 1 तोला, सुहागा 1 तोला, जौ खार 1 तोला और अजवाइन खुरासानी 3 तोला। कंडेरी के फल, कंडियारी कह दें, कंडेरी कह दें, कटेली, खोर्द, इसके फल होते हैं। ये देहाती लोग अच्छी तरह जानते हैं। तो ये मैंने ख़ुद इसे उतार कर मौसम में खुश्क किया हुआ है। तो ये आप देखें 12 तोला, ये पंसार से भी मिल जाते हैं। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह बारीक कर लेंगे, जैसा कि मैंने बारीक किया हुआ है। ये मैंने बारीक करके रखा हुआ है। तो मैं आपको सिर्फ़ ये सफ़ूफ भी दिखा सकता था, लेकिन मैंने मुनासिब समझा कि आपके सामने ये अद्वियात आ जाएं, आपको पता चले कि ये शक्ल सूरत के हिसाब से जब आप लेंगे तो आपको एहसास हो जाएगा कि आप वाक़ईतन सही चीज़ ख़रीद रहे हैं। आप इन तमाम चीज़ों को जिस तरह ये बारीक कर लिया गया है, तो आप लेंगे एक कूज़ा, दवाई को जो बारीक शुदा है इस कूज़ा में डाल दें। कूज़ा को इस तरह दबा दें। दवाई डालने के बाद इसे हमने दबाया। अब इसे ढकना डाल के तो गिल हिकमत करेंगे। मुकम्मल तौर पर गिल हिकमत कर लिया है। अब इसे खुश्क करने के लिए रख देंगे। इंशाअल्लाह फिर जैसे ही आग देंगे तो आपको फिर से दिखाएंगे। 5 किलो उपलों की आग दी जाएगी। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह उपले बिछा दिए हैं। इसके अंदर हम डोली को, कूज़े को रखने लगे हैं। 5 किलो उपलों में कूज़ा को रखने के बाद अब उसे आग लगाने लगे हैं। आग लगाने के बाद इस पर कुछ कचरा डाल देंगे ताकि एकदम आग भड़क ना उठे। आग लगाने के बाद ऊपर कुछ तिनके और मिट्टी डाल दी गई ताकि हवा से बचाव हो सके। तो आज हमने
ये 2 कुश्ते, एक कुश्ता खांसी के लिए और एक कुश्ता यरकान के लिए, और ये हमने बच्चों की खांसी के लिए ये डाल दिया है। ये कुश्ता हमने 5 किलो की आग में रखा था बच्चों की खांसी के लिए, काली खांसी के लिए। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो कुश्ता है वो तैयार है। ये दवाई बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब इसे बारीक करके तो बच्चों को खिलाया जा सकता है। काली खांसी के लिए बेहतरीन चीज़ है और बड़ी कमाल चीज़ है। बिल्कुल देखें ये तैयार हो चुकी है। अब इसे खरल करके बच्चों को इंशाल्लाह खिलाया जा सकता है। काली खांसी के लिए, बच्चों की काली खांसी के लिए ये कुश्ता तैयार हो चुका है। इसे अब खरल में डालेंगे और अच्छी तरह खरल करने के बाद इसे इस्तेमाल किया जाएगा। जब ये खरल हो जाए, मुकम्मल बारीक हो जाए, तो इसे 2 से 4 रत्ती शहद में मिलाकर सुबह शाम इस्तेमाल करा सकते हैं। तो ये 2 से 4 रत्ती शहद में इस्तेमाल